हेलो, वेलकम टू माय किचन। मैं हूँ नेमत और नेमत.खाना में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मेरे किचन में मूली का पराठा बन रहा है, तो बने रहें मेरे साथ। नोट करें इसके इंग्रेडिएंट्स और गौर से देखें इसके स्टेप्स को, ताकि आप भी फूली फूली हुई मूली की रोटियां बना सकें। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो हमें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमें अपने कमेंट से ज़रूर याद करें और अपने नोटिफिकेशन बटन ऑन रखें, ताकि आप हमारी किसी भी वीडियो को मिस ना करें और हमसे जुड़े रहें। तो बढ़ते हैं अपने रेसिपी की तरफ। मूली का पराठा बनाने के लिए हमने इन मूली को कद्दूकश किया है। और कद्दूकश करने का तरीका ये है कि सबसे पहले मूली को छील लें, उसका बाहरी स्किन हटा लें। उसके बाद उसे खूब अच्छी तरह से पानी से धो लें और एक मोटे मुंह वाली कद्दूकश करने की जाली से इसे कद्दूकश कर लें। ये तो रही मूली के कद्दूकश करने की बात। अब इसमें हमें कुछ मसाले मिलाने हैं और साथ ही इसका आटा तैयार करना है। यहाँ मैंने आटा तैयार किया है, जिसमें मूली की स्टफिंग होनी है। ये 500 ग्राम आटा है, जिसमें मैंने लगभग 3/4 टीस्पून नमक डाला है और इसे नॉर्मल पानी से धीरे धीरे सान लिया है। और आटा इस तरह का होना चाहिए कि लोई बनाने पर ये आसानी से फैल जाए, ताकि इसके अंदर एक गढ़ा बनाकर उसमें मूली की स्टफिंग की जा सके। तो आप अपना आटा इसी तरह का बना लें। यहाँ मैंने कद्दूकश किए हुए मूली में डालने के लिए कुछ ड्राई मसाले निकाले हैं, जिनमें ये 1 टीस्पून धनिया पाउडर है, ये 1/4 टीस्पून ड्राई जिंजर पाउडर है, 1/4 टीस्पून ही हमारा रेड चिली पाउडर है और 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर है। यहाँ पर मैंने ज़ीरा पाउडर लिया है, जो कि 1/2 टीस्पून है। 2 चुटकी हींग है और 1/2 टीस्पून क्रश किया हुआ अजवाइन है। ये 2 चीज़ें इसके टेस्ट को इन्हांस करती हैं, साथ ही ये हाजमा भी हैं। साथ ही 1/2 टीस्पून ये चिल्ली फ्लेक्स है और 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई है। ये 1/2 टीस्पून अमचूर पाउडर है। ये इसे एक बहुत ही अच्छी खटास देगा और मज़ा बढ़ाएगा। तो ये सारे पाउडर मसाले हमारे कद्दूकश किए हुए मूली में जाना ज़रूरी है, क्योंकि इसकी वजह से हमारे मूली का पानी सूखेगा और वो थोड़ा ड्राई रहेगा। अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है, नमक स्वाद के अनुसार ले लें। मैं इसमें लगभग 3/4 टीस्पून डालने वाली हूँ, मगर वो सबसे आखिर में डालना है, क्योंकि अगर अभी से आप मूली में नमक डाल देंगे तो मूली पानी छोड़ सकता है। तो ये सारे मसाले क्रश्ड मूली में डाल दें, इन्हें अच्छी तरह मिला लें और आटे की लोइयों में इन्हें स्टफ़ करें और जल्दी से पराठा बेलना शुरू कर दें। मूली के पराठे के साथ ये दिक्कत होती है कि इसे फटना ही होता है। ये आलू के पराठे की तरह नहीं होता, तो ये हो सकता है कि फट जाए और ना फूले, लेकिन फिर भी ये बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही सॉफ्ट होता है। तो आप इस तरह से इस पर खुशका डालकर इसको बनाते रहें और इसके टूटने से ना घबराएं। पराठा बनाने के और भी कई तरीके हैं, लेकिन इस तरह से बना हुआ पराठा लोइयों के बिल्कुल किनारे हिस्से तक स्टफिंग इसमें पहुंच जाती है। इस वजह से ये तरीका बहुत ही अच्छा होता है। अगर इस तरह से पराठे फट रहे हों तो इस पर एक पैच लगा लें और आगे आप नॉर्मल
ढंग से अपने पराठे को बेल लें। और ध्यान रहे कि आप जब आटे की लोइयाँ तोड़ें तो वो थोड़ी बड़ी लें। ये छोटी पूरियाँ नहीं होती, बल्कि बड़ी बड़ी थोड़ा मोटी पूरियाँ बनती हैं। बेलने के बाद पराठा कुछ इस तरह का दिखेगा और ये बहुत मुमकिन है कि हर पराठे पर इस तरह के स्पॉट्स दिखें। तो ये बहुत मुमकिन है और इससे घबराना नहीं है। और ये पराठे मूली के इसी तरह से बनेंगे। तो आप इसे थोड़ा मोटा बेल लें और हाथों को हर बार आप एक टिश्यू पेपर से साफ़ कर लें। पहले इसे थोड़ा कम गरम तवे पर डालें और एक बार पलटने के बाद आंच को मीडियम कर लें। मूली के पराठे कभी भी डीप फ्राई नहीं करते, इसे शैलो फ्राई ही करते हैं। अब आप इसे पलट दें। यूँ तो YouTube पर मूली के पराठे भरे पड़े हैं, पर ऐसा देखने में नहीं आता जब मूली के पराठे फूले फूले बने हों। तो आप कुछ टिप्स और ट्रिक्स यूज़ करें और मेरे बताए हुए तरीक़े को फॉलो करें, तो आपके पराठे भी फूले फूले बनेंगे। और जब पराठे फूल जाते हैं तो इसके अंदर का मटेरियल भी पक जाता है और इस तरह से पके हुए पराठे का मज़ा ही कुछ और होता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपने मूली का पराठा बनाने का ये तरीका एंजॉय किया हो और आपको ये इंटरेस्टिंग लगा हो, तो इसे एक बार ज़रूर बनाएं। ये क्रिस्प करारे मूली के पराठे आपको कभी मायूस नहीं करेंगे और हमें अपनी दुआओं में याद रखें। तो मिलते हैं फिर किसी अगले रेसिपी पर। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। बाय।